फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे आपको कमल ककड़ी की सब्जी कैसे बनती है। आइए बताइए आपको उसकी रेसिपी। फ्रेंड्स, सारी कमल ककड़ी हमने काट के एकदम रेडी कर ली है। अब हम इसे रखेंगे उबालने। हम डालेंगे इसमें 2 आलू। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कमल ककड़ी एकदम हमारी उबल के तैयार है, अच्छी तरीके से मैश हो रही है। ये आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कमल ककड़ी और आलू हमारे एकदम तैयार है। अब हम इसमें लगाते हैं तड़का।